नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल शिव ऑफिशियल में। आज हम बताएंगे बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी, छींक आना ये सब हो जाता है, तो इसके लिए हम घरेलू नुस्खा बताएंगे। जैसे कि तुलसी के पत्ते और नींबू का रस, अदरक का रस का जो है कैसे मिश्रण करेंगे। काली मिर्च के बाद जो है ये सब को पानी में उबाल कर, पानी खूब गर्म होने के बाद इसको अच्छी तरह छान ले। छानने के बाद इसमें जो है थोड़ा सा शहद मिलाए, और शहद मिलाने के बाद हल्का गर्म पीते रहे। सर्दी खांसी मुलेठी का डंठी भी बहुत फायदा करता है। 1 चुटकी हल्दी डाल ले, इसको सबको ग्राइंड करके। फिर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।